Hare Krishna and a very good morning, my dear students. Students, in the previous class, our second lesson of English 1, Chiku and Jhumri, has been completed. And I hope that you all must have read the lesson very properly. Okay? Because if you will understand the lesson properly, after that you can solve its back exercise very easily. Okay? So today I am going to tell you its back exercise. First one is multiple choice questions. Pick the correct option. The first one is, one day the two friends dashed to the end of the town. Ek din, jo dono dost the, kaun se do dost the? Chiku and Jhumri. Okay? They were dashed to the end of the town. Wo end of the town mein kya kar rahe the? Ye humne story mein padha tha. Walked, chal rahe the, wandered, ghoom rahe the, played, khel rahe the. Kya kar rahe the wo? घूम रहे थे. तो इसका ये वाला आंसर सही होगा. सेकेंड वन इज, शी लव्ड चीकू एंड न्यू दैट दे वुड बी डैश अगेन. शी किसके लिए आया यहाँ पर? झुमरी के लिए. शी लव्ड चीकू मतलब वो चीकू को प्यार करती थी एंड न्यू और जानती थी दैट दे वुड बी डैश अगेन कि वो वापस से क्या हो जाएंगे. फ्रेंड्स, एनिमी और नेबर. फ्रेंड्स मीन्स दोस्त, एनिमी मीन्स शत्रु एंड नेबर नेबर मीन्स पड़ोसी. क्या हो जाएंगे वो? फ्रेंड्स हो जाएंगे. सो दिस इज द आंसर. ओके, थर्ड वन इज, द ब्लीडिंग ग्रेजुअली डैश. ब्लीडिंग मतलब जो उसको खून बह रहा था, ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे. वो क्या हो गया? धीरे धीरे क्या हो गई थी? स्लो, बिगन और स्टॉप्ड. स्लो मतलब वो धीरे धीरे बह हो रही थी ब्लीडिंग. बिगन मतलब शुरू हो गई थी एंड स्टॉप्ड मतलब खत्म हो गई थी ब्लीडिंग को ना. सो व्हाट इज द आंसर? स्टॉप्ड. वी रीड इट्स ट्रू एंड फॉल्स. ओके, and we see which sentence is right and which is wrong. The first one is, monkey was sitting on top of a tree hungrily devouring bananas. Iska meaning kya hai? Monkey was sitting on top of a tree. Monkey baitha hua tha. On top of a tree means ped ke upar baitha hua tha. Hungrily, bahut bahut jis jor se bhook lagti hai na. So he was eating bananas very hungrily. Okay, so hungrily devouring bananas, bahut जोर से भूख लग रही थी तो बहुत जल्दी जल्दी बनाना खा रहा था. यस, ही वॉज डूइंग दैट. ओके, सो दिस सेंटेंस इज राइट. सेकेंड वन इज, सडनली अ लेडी नोटिस चीकू एंड ऑफर्ड हिम सम बनानास. तभी एक लेडी ने चीकू को देखा एंड ऑफर किया मतलब कि उसको दिया, उसको सम बनानास दिया था. ये हमने स्टोरी में क्या पढ़ा था? इज दिस राइट और रॉन्ग? दिस इज राइट. शी ऑफर्ड सम बनानास टू चीकू. यस. The third one is, Jhumri was allowed near the temple. Jhumri ko temple ke paas aana allow tha kya? Wo aa sakti thi? Right or wrong? Wrong. So this is wrong. Fourth one is, Jhumri had carried some rose leaves in her mouth. Which leaves she carried in her mouth? Marigold. Is this right or wrong? She carried some marigold leaves in her mouth. So this sentence is wrong. We will do fill in the blanks. Okay, students, some words are given here. What is the first word? Touched. Second is peel, climbed and unharmed. So I am telling you the meaning of these words. Touched means होता है कि जब हम हमारी कोई help करता है तो हमको अंदर से जो feeling होती है ना, अंदर से हमारे लिए जो feeling आती है कि उसने मेरे को help करी, तो हम जैसा feel करते हैं उसके लिए. So that is called touched. Okay. पील मीन्स होता है किसी भी वेजिटेबल या फल का छिलका, फ्रूट का छिलका, दैट इज कॉल्ड पील. ओके, क्लाइंब, क्लाइंब मीन्स चढ़ना. ओके, क्लाइंब अप मीन्स ऊपर चढ़ना, क्लाइंब डाउन मीन्स नीचे आना. ओके, अनहार्म्ड, अनहार्म मीन्स होता है नुकसान एंड अनहार्म्ड मीन्स हो गया नुकसान नहीं पहुंचना. ओके, सो नाउ वी रीड द, नाउ वी विल फिल दीज ब्लैंक्स. The first one is, Chiku threw the dash down and started on the next one. Chiku threw, threw means feka tha. Chiku threw the dash down. Chiku ne niche kya feka tha? And started on the next one. Dusra khane lag gaya tha. Niche kya fek raha tha wo khate khate? He was throwing peel of the banana. Okay? So Chiku threw the peel of down and started on the next one. Okay? Second one is, he dashed down the tree and spoke to the goat. He, क्या होगा? पेड़ से नीचे आया. सो ही क्लाइंब्ड डाउन द ट्री एंड स्पोक टू द गोट. ओके, थर्ड वन इज, द आइडल रिमेन्ड डैश.
भगवान, आइडल मीन्स भगवान बताया था मैंने आपको। हाउ एवर रिमेन, रिमेन मतलब रहे, आइडल हाउ एवर रिमेन, क्या हुआ था जब मंदिर पर बिजली गिरी थी तो उनको अनहार्म्ड रहे थे, द आइडल हाउ एवर रिमेन अनहार्म्ड। ओके, फोर्थ वन इज चीकू वॉज डीपली टच्ड, जब झुमरी ने उसके फॉरहेड पर मैरीगोल्ड लीव्स लगाई थी, सो देन एट दैट टाइम ही वॉज डीपली टच्ड, उसको अंदर से फील हुआ था कि झुमरी ने उसको छोड़ा नहीं है और वो अभी भी उसकी केयर करती है। ओके स्टूडेंट्स, वी विल ऑल्सो डू द क्वेश्चन आंसर ऑल ऑफ दिस लेसन टूडे। ओके, द फर्स्ट क्वेश्चन इज वॉट वर द नेम्स ऑफ द टू फ्रेंड्स, टू फ्रेंड्स जो थे उनके नेम क्या थे, इसका आंसर क्या है, इट्स आंसर इज सो इजी, द नेम्स ऑफ द टू फ्रेंड्स वर चीकू एंड झुमरी। ओके, सी ऑफ चीकू विल बी कैपिटल एंड जे ऑफ झुमरी विल बी रिटन कैपिटल बिकॉज दे आर प्रॉपर नाउन्स, दे आर द नेम्स ऑफ द एनिमल्स। ओके क्लियर, द सेकेंड क्वेश्चन इज वॉट डिड अ लेडी ऑफर टू चीकू, लेडी ने चीकू को क्या ऑफर किया था, अ लेडी ऑफर्ड सम बनानास टू चीकू, चीकू को उसने क्या दिया था, सम बनानास। ओके, थर्ड क्वेश्चन इज वाई डिड झुमरी नॉट लीव दैट पार्ट ऑफ द टाउन, झुमरी ने उस पार्ट को क्यों नहीं छोड़ा था जब वो मंकी ने उससे बात करना बंद कर दिया था, एडी वॉज नॉट केयरिंग फॉर झुमरी, तो समय झुमरी वो टाउन का पार्ट छोड़ के नहीं गई थी ना, सो वॉट वॉज द रीजन, झुमरी डिड नॉट लीव दैट पार्ट ऑफ द टाउन, इसका मतलब है कि झुमरी ने उस टाउन के उस पार्ट को नहीं छोड़ा था, डिड नॉट लीव मीन्स छोड़ना, शी डिड नॉट लीव दैट पार्ट ऑफ द टाउन बिकॉज, क्योंकि शी लव्ड चीकू, क्योंकि वो चीकू से प्यार करती थी एंड न्यू और जानती थी दैट दे वुड बी फ्रेंड्स अगेन, और जानती थी दैट दे वुड बी कि वो हो जाएंगे फ्रेंड्स अगेन, अगेन मीन्स फिर से, कि वो फिर से फ्रेंड्स बन जाएंगे, दैट्स व्हाई झुमरी डिड नॉट लीव दैट पार्ट ऑफ द टाउन। ओके, द फोर्थ क्वेश्चन इज व्हाट डिड झुमरी कैरी इन हर माउथ, झुमरी उसके माउथ में क्या लेकर आई थी, झुमरी हैड कैरीड सम मैरीगोल्ड लीव्स इन हर माउथ, उसके माउथ में मैरीगोल्ड लीव्स लेकर आई थी ना। ओके स्टूडेंट्स, इसकी आंसर शीट आपको मिलेगी, सो यू हैव नॉट टू राइट द आंसर्स फ्रॉम हियर, ओके यू विल गेट द आंसर शीट ऑफ द दिस लेसन। ओके, सो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू राइट इट्स वर्ड मीनिंग क्वेश्चन एंड आंसर्स इन योर फेयर कॉपी, एंड टुडे वी हैव रेड द एमसीक्यूज, फिल इन द ब्लैंक्स एंड ट्रू एंड फॉल्स, दैट यू हैव टू डू इन योर बुक्स। ओके, so that's all for today, thank you all of you and take care.